Audio Jungle. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल शिव टेक स्मार्ट में। आज एक पीसी बुल्ड करके आपको बताऊंगा जिसका बजट 1,20,000 रुपये के आसपास जाएगा। और देखते हैं इस पीसी के अंदर गेमिंग परफॉर्मेंस कैसे क्या अपने को देखने को मिलेगी। और ये सारे कंपोनेंट्स इस पीसी में मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। जब मैं पीसी को बुल्ड कर लूँगा तो मैं आपको इसमें बताऊँगा गेमिंग की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी, एडिटिंग की परफॉर्मेंस कैसे क्या अपने को देखने को मिलती है। और बहुत ही यूजफुल वीडियो बनने वाला है आप लोगों के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। Audio Jungle. तो फ्रेंड्स, मैं जो इसमें कंपोनेंट्स लगाने जा रहा हूँ वो मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। फिलहाल मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ कैबिनेट की। तो कैबिनेट में NTE स्पोर्ट्स कंपनी की कैबिनेट इसमें यूज़ करने जा रहा हूँ। और अगर आपको इसका वीडियो अलग से देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, वहाँ जाके आप ये वाला वीडियो देख सकते हो कैबिनेट का। और मैं बढ़ता हूँ सबसे मेन मदरबोर्ड की तरफ। तो मैं इसमें मदरबोर्ड लगाने जा रहा हूँ B450 Aorus Pro वाईफाई वाला मैं इसमें मदरबोर्ड लगाने जा रहा हूँ। और ये काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड आपको देखने को मिलता है। इसमें आप फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन और थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर आप इसमें लगा सकते हो। और मैं बढ़ता हूँ अगले प्रोडक्ट की तरफ। मैं इसमें लगाने जा रहा हूँ 120 कूलर मास्टर का लिक्विड फ़ैन मैं इसमें लगाने जा रहा हूँ। और यहाँ मैं लगाने जा रहा हूँ इसमें पावर सप्लाई की। यहाँ मैं बात करूँ तो यहाँ मैं 700 वोट की गीगाबाइट की मॉड्यूलर पावर सप्लाई यहाँ लगाने जा रहा हूँ। और फ्रेंड्स, यहाँ मैं लगाने जा रहा हूँ इसमें गीगाबाइट की ही SSD M.2 512 GB की। और ये वाली M.2 मैं इसमें लगाऊंगा। और फिलहाल इसको भी थोड़ा रख देता हूँ मैं साइड में। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैं बात करता हूँ इसकी रैम की। तो मैं इसमें 8 GB रैम लगाने जा रहा हूँ। 16 GB की रैम है और 8 GB की 2 रैम आपको इसमें देखने को मिलेंगी। और आजकल क्या है, 8 GB का एक अच्छा सा ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, क्योंकि सब लोग देखते हैं अपने पीसी को एक अलग ही लुकिंग देना चाहते हैं। और एक लाइटिंग से काफ़ी अच्छा अपने को पीसी देखने को मिलता है। ये भी मैं इंस्टॉल करके आपको इसमें बताऊँगा। फिलहाल मैं बढ़ता हूँ अगले पार्ट्स की तरफ। तो यहाँ मैं गीगाबाइट का Geforce का 2070 ग्राफिक्स कार्ड इसमें लगाने जा रहा हूँ इस वाले पीसी के अंदर। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें इंस्टॉल करने जा रहा हूँ। बात करूँ इसके प्रोसेसर की तो यहाँ मैं इसमें प्रोसेसर लगाने जा रहा हूँ AMD Ryzen 7 3700X इसमें मैं प्रोसेसर लगाने जा रहा हूँ। और मैं फिलहाल पीसी को करता हूँ रेडी। और फिर मैं आपको दिखाता हूँ एक एक कंपोनेंट्स में इसमें लगा के और इंस्टॉल करके आपको बताता हूँ। तो फिलहाल सबसे पहले करते हैं इसके कैबिनेट को ओपन करते हैं। तो यहाँ अपने को स्क्रू देखने को मिल रहे हैं। इस वाले मदरबोर्ड में मैं इस प्रोसेसर को इंसर्ट करने जा रहा हूँ। और AM4 सॉकेट के अंदर ये अपने को देखने को मिल ही रहा है ये मदरबोर्ड के अंदर। और मैं इसमें AMD Ryzen 7 3700X वाला प्रोसेसर इसमें लगाने जा रहा हूँ। और प्रोसेसर को लगाने से पहले सबसे मेन बात मैं आपको बताऊँ, यहाँ अपने को एरो का चिन्ह यहाँ देखने को मिल रहा है। और यहाँ अपने को AM4 सॉकेट के अंदर देखना रहेगा कि वो एरो का चिन्ह कहाँ है। तो इसमें ये देखो यहाँ की तरफ दिखा रहा है। और ये मैं देखो प्रोसेसर को दिखा रहा हूँ आपको। तो ये वाला यहाँ आएगा। तो ये देखो मैं इसको इंसर्ट करने जा रहा हूँ। ये ऑटोमेटिकली इंसर्ट हो जाएगा। ये देखो, जैसे आप बिल्कुल इसे अच्छे से लगाओगे तो ये ऑटोमेटिकली इसको लॉक कर लेता है। और फिर आपको यहाँ से करना रहता है इसको लॉक। तो मैं यहाँ से इसको लॉक कर दिया हूँ। तो फिलहाल मैं इसमें सबसे पहले मदरबोर्ड को इंस्टॉल करता हूँ। और यहाँ IOS LD इस मदरबोर्ड में देखने को मिल रही है अपने को। ये भी एक अच्छा फीचर्स यहाँ देखने को मिला है इस मदरबोर्ड में। मैंने कैबिनेट के अंदर मदरबोर्ड को यहाँ अच्छे से इंस्टॉल कर दिया है। और फिलहाल मैं लगाने जा रहा हूँ लिक्विड फ़ैन। ये इसका थर्मल पेस्ट आता है। और यहाँ मैं लगा देता हूँ प्रोसेसर के ऊपर।
ये आपको हर बार ध्यान रखना है, ये वाली सील आपको हटानी रहेगी। अगर ऐसे आप इंस्टॉल कर दोगे तो आपका पीसी बिल्कुल कूलिंग नहीं करेगा और बार बार बंद होने लग जाएगा। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.